अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होगे। आज हमारे पास ऑडी Q3, इसमें मिस्टेक आ रही थी कि गाड़ी चलते टाइम है ना ऐसे ऐसे झटका ले रहा था। तो जो झटका ले रहा था हमने गाड़ी ट्रायल ली और ट्रायल लेके फिर डायग्नोस करी। तो हमने इसकी समझ से चलिए आइए आपको इसकी समस्या समझाते हैं। इसमें जो समस्या आ रही थी वो था इसका इंटरकूलर लीकेज होना। ये इंटरकूलर की बॉटम यहाँ से लीकेज हो रही थी, जिसकी वजह से एयर कंप्रेशर चेंबर को प्रॉपरली एयर नहीं मिल रही थी और गाड़ी चलने में झटके ले रही थी। ये है इसका इंटरकूलर का बॉटम, आप देख रहे हैं इंटरकूलर का बॉटम लीकेज हो रही है। गाड़ी यहाँ से टकराई थी, ट्राई मेंबर भी टूटा हुआ है। ये इंटरकूलर हमारी द यूनिक टीम की द यूनिक कार केयर की टीम बम्पर खोलती हुई है। अल्फेज, फैजल लाला, अमन लाला, फटाफट लाला बम्पर खोलो, इसका इंटरकूलर बाहर निकालो पहले। कहते हैं हम इसकी टेस्ट ड्राइव। तो पहलवान कितनी देर में हो जाएगा रिपेयर ये?